नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ पोर्ट्रॉनिक्स का ब्रीज प्लस ब्लूटूथ स्पीकर। आज हम करने वाले हैं इसका क्विक अनबॉक्सिंग और साउंड टेस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो कुछ इस तरह की बॉक्स पैकिंग में आपको ये पोर्ट्रॉनिक्स का ब्रीज प्लस स्पीकर मिलता है। इसकी बॉक्स के साइड में आपको इसके कुछ फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि सुपर सॉलिड बेस, पावर सेविंग डिज़ाइन, इनबिल्ट माइक, ट्रू वायरलेस स्टीरियो, हाई क्वालिटी बैटरी एंड IPX6 वाटर रेजिस्टेंट के साथ ही आता है। इसी के पीछे आपको इसका जो साउंड आउटपुट है 20 वाट का, वो भी यहाँ पे मेंशन किया है। और इसके साथ आपको यहाँ पे इसका जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है और इसका जो प्राइस है वो मेंशन किया गया है। इसका जो प्राइस है मैं आपको वीडियो के एंड में आपको बता दूंगा। तो चलिए जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि इसका जो बॉक्स कंटेंट है वो क्या क्या आता है इसमें। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास इसका जो ये ब्लूटूथ स्पीकर है वो मिल जाता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे यूज़र मैनुअल भी मिलता है, तो इसके जो भी फीचर्स हैं यहाँ पे दिखाई देंगे। आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे हमको इसका वारंटी कार्ड भी मिल रहा है और USB टू माइक्रो USB केबल इसको चार्ज करने के लिए भी मिलता है। तो ये कुछ इस तरह से आपको ये मेश डिज़ाइन में आपको स्पीकर यहाँ पे मिल रहा है। इसके जो दो पावर रेडिएटर्स है यहाँ पे दोनों ही तरफ आपको मिल जाते हैं। वैसे इसका जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही बढ़िया यहाँ पे मिल रहा है। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम है। इसके जो बटन्स है अगर देखें तो यहाँ पे आपको पावर ऑन ऑफ, म्यूज़िक का वॉल्यूम अप डाउन, TWS का भी बटन मिलता है, जिससे कि आप पोर्ट्रॉनिक्स का कोई भी जो ब्लूटूथ स्पीकर है उसको एज अ स्टीरियो स्पीकर कनेक्ट कर पाएंगे। और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए यहाँ पे अलग से डेडिकेटेड बटन है। अगर हम पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको माइक्रो USB का जो चार्जिंग पोर्ट है वो भी यहाँ पे मिलता है और ऑक्सिलरी केबल के लिए भी आपको इनपुट यहाँ पे दिया गया है। तो चलिए करते हैं इसका साउंड टेस्ट और देखते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा है।
you a gushing heart. I want you to know how bad it hurts. You get inside around my heart. Are you dreaming of me now? The way I do. Are you dreaming of me now? The way I do. ये स्पीकर IPX6 रेटिंग के साथ आता है, तो ये स्प्लैश प्रूफ है, मतलब इसे थोड़ा पानी गिरने से कुछ नुकसान नहीं होगा। इसे आप स्विमिंग पूल के पास या जहां पर इसे थोड़ा ही पानी गिर सकता हो वहां यूज कर सकते हैं। अगर इसके बेस की बात करें तो बेस बहुत ही थम्पी है। 20 वॉट के आउटपुट में काफी पंची बेस ये स्पीकर दे रहा है। मिड्स एंड वोकल्स काफी अच्छे हैं। अगर इसके कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें आपको सिर्फ ब्लूटूथ और ऑक्स कनेक्टिविटी ऑप्शन मिलते हैं। इसमें आपको कोई माइक्रो SD कार्ड या USB कनेक्टिविटी ऑप्शन नहीं मिलता है। यह स्पीकर ब्लूटूथ 5.0 के सपोर्ट के साथ आता है और इसका प्राइस अभी 1949 मतलब 1949 के आसपास आपको मिल रहा है। अगर कुछ ऑफर्स रहेंगे तो ये आपको और भी कम प्राइस में मिल सकता है, तो आप इसको चेक कर सकते हैं। और अगर मैं इसके कंपटीटर्स के बारे में बात करूं तो 2000 की प्राइस में ये बहुत ही अच्छी डील आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो जैसे कि इन्फिनिटी, सोनी, JBL, ये कुछ स्पीकर्स हैं जो कि आपको कम से कम 5 से 6000 के रेंज में स्टार्ट होते हैं। तो ये आपको जो साउंड आउटपुट प्रोवाइड कर रहा है पोर्ट्रॉनिक्स का ये ब्रीज प्लस, वो 2000 के अंदर बहुत ही बढ़िया साउंड क्वालिटी आपको प्रोवाइड कर देता है। तो मैं बिल्कुल आपको इसको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप कोई नया ब्लूटूथ स्पीकर लेना चाहते हैं तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो मैं इसका आपको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं उसके आपको जवाब दे दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बाजू में बेल आइकन है उसको क्लिक कीजिए और ऑल पे क्लिक कीजिए, ताकि हम जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों जल्दी ही मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए।